नमस्ते दोस्तों, मैंने आज एक डिफ्यूज़र प्लस ब्लूटूथ लोकोमिस्ट का परचेज़ किया है अमेज़ॉन से। आज आइए इसका रिव्यू करते हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। फ्रेंड्स, इसका मैनुअल आएगा साथ में, आप इसको आराम से पढ़ के फ़िक्स कर सकते हैं या मेरा वीडियो देख के भी आप इसको साथ में फ़िक्स कर सकते हैं। एक छोटा सा केबल भी आएगा कनेक्ट करने के लिए, ब्लूटूथ प्लस द डिफ्यूज़र। एक छोटा सा थैंक यू कार्ड, थैंक यू। डिफ्यूज़र है, इसके साथ एसेंस आया है डिफ्यूज़र में डालने के लिए, बहुत ही क्यूट है। और ये बॉडी इसका पूरा मार्बल इफ़ेक्ट दिया है, सो क्यूट, मुझे बहुत प्यारा लगा। सॉरी, मैं थोड़ी भावना में बह गई हूँ। मुझे ऐसी चीज़ें बहुत अच्छी लगती है दोस्तों। आई डोंट नो इफ़ आपको भी क्रेज़ है या जो भी है, काफ़ी क्लासिक है ये। इसके व्हील्स है छोटे छोटे से प्यारे, ऐसे आप इसे चला सकते हैं। और पीछे केबल का कनेक्शन भी दिया हुआ है विद अ बटन फॉर ब्लूटूथ। इसका आगे ऊपर स्पीकर है ब्लूटूथ का, वेरी नाइस। दोस्तों, मैंने इसका बॉडी ओपन किया है और इसमें एक छोटा सा नॉब आएगा कॉटन का। ये अब बहुत ध्यान से खोलिएगा, इसमें छोटा सा स्प्रिंग है, वो गिर ना जाए। मेरा गिर गया, मैंने वापस उठा लिया। इस कॉटन बट को हमको डिप करना होगा हमारे पानी में दोनों साइड, तो मैं इसमें पानी भर के लाना पड़ेगा मुझे। तो वेरी क्यूट बॉडी देखिए, वेरी नाइस। अंदर से पूरा ट्रांसपेरेंट है ये। फ्रेंड्स, पानी मैंने इसमें भर लिया है। अब मैं वो कॉटन नॉब को पूरा दोनों साइड से डिप करूँगी। ध्यान से करिएगा, आप बाहर भी कर सकते, मेरा तो अंदर गिर गया था। सो मैंने इसको फिर से निकाला। इसमें 2-3 ड्रॉप्स आप एसेंस के डाल दीजिए जो आपको दिया गया है। बहुत ही मस्त स्मेल है इसकी, बहुत सही है, एकदम स्ट्रॉन्ग नहीं, एकदम लाइट। फ्रेंड्स, आप अपनी पसंद का भी एसेंस यूज़ करते हैं जो आपको पसंद है, और इस कॉटन को उस पर डिप करके लगाना है। नॉब को अंदर डालने के बाद वो जो स्प्रिंग वाला नॉब है उसमें डाल के आप इसको बंद कर दीजिए। बहुत ही इजी है, मैनुअल को इजीली फॉलो करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। दोस्तों, ये जो नॉब है इसको क्लॉकवाइज घुमा दीजिए तो ये टाइटली बंद हो जाएगा। अब मैं केबल कनेक्ट करने जा रही हूँ। कोई भी एडाप्टर के हिसाब से उसको कनेक्ट कर सकते हैं आराम से। मैं इसको अपने नियरेस्ट एडाप्टर के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब इसका टेस्ट लेते हैं। देखिए, इसका बटन है ब्लूटूथ के लिए, आप इसको ऑन करिए और आप इसको फ़ोन के साथ अपने पेयर कर सकते हैं। ठीक है, बहुत आसान है। इसका नाम है जेक लोको मिस्ट। ओके, फ्रेंड्स, इसका ब्लूटूथ बटन ऊपर ही है, नीचे जो पीछे मैंने आपको दिखाया, और ऊपर जो बटन है वो डिफ्यूज़र के लिए है। आप इसको प्रेस करेंगे तो आप आराम से इसको चला सकते हैं। अभी मेरा फेवरेट है ओम नमः शिवाय, तो मैंने इस पे लगा के देखना है कि इसका वॉल्यूम कैसा है। मैं साथ में डिफ्यूज़र भी चालू कर देती हूँ तो आपको दोनों सब दिखेगा, ब्लूटूथ विद डिफ्यूज़र। अमेजिंग साउंड क्वालिटी गाइस। दोस्तों, ये अमेजिंग है, मेडिटेशन के लिए काफ़ी कुछ फ़ील आता है, बहुत ही सही साउंड है। तो मैं इसको ज़रूर मेडिटेशन में यूज़ करूँगी। और डिफ्यूज़र से ऑफ कोर्स एनवायरनमेंट काफ़ी अच्छा स्मेल करेगा, अच्छा अरोमा बिल्ड होगा, तो वो बहुत काम आने वाला है मुझे।
थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये अच्छा लगा तो हमारा वीडियो ज़रूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। बहुत ही प्यारा है, मेडिटेशन के लिए, शो के लिए, सब के लिए ये अमेजिंग डिफ्यूज़र प्लस ब्लूटूथ मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर आपको भी अच्छा लगा है तो इसे ज़रूर बाय करिए। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। थैंक यू, बाय बाय।